आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम CHSL 2022 में जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उस पर बात करेंगे। इसके जो टॉपिक्स होंगे वो टाइपिंग की स्पीड और स्किल टेस्ट क्या है, टाइपिंग टेस्ट क्या है, टाइपिंग की लैंग्वेज क्या होगी, क्या आपको दोनों टेस्ट पास करना ज़रूरी है, इन्हीं सब बातों पर चर्चा करेंगे। तो जो CHSL का Tier 2 है उसमें सेक्शन 3 का मॉड्यूल 2 आपको टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट के बारे में बताता है। पहले आपका स्किल टेस्ट है 15 मिनट का, फिर आपका टाइपिंग टेस्ट है 10 मिनट का। तो क्या स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट दोनों क्या अलग अलग कुछ है क्या इसमें, या फिर दोनों एक ही तरीके से होगा? तो बस नाम अलग है। स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट बस नाम अलग है, दोनों में ही आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। आपको पैसेज स्क्रीन पर दिया जाएगा, उसे देखकर टाइप करना होगा। स्किल टेस्ट जो होता है वह डाटा एंट्री ऑपरेटर्स के लिए होता है। इसकी पोस्ट जो है बहुत कम होती है और स्किल टेस्ट की लैंग्वेज जो होगी वह ओनली इंग्लिश होगी। आपको इंग्लिश में ही पैसेज रहेगा, वही आपको टाइप करना होगा। और अगर इसकी स्पीड की बात करें तो इसमें स्पीड कम मांगी जाती है। जैसे CGL में स्पीड मांगी गई थी, सिमिलर इसमें भी है। इसमें आपको 2000 से लेके 2200 की स्ट्रोक्स मिलेंगे जो आपको 15 मिनट में टाइप करने होंगे। और अगर वर्ड पर मिनट में निकालेंगे तो 27 वर्ड पर मिनट की स्पीड इसमें आपको चाहिए होगी क्वालिफाई करने के लिए। और नॉर्मली जो इसमें मिस्टेक अलाउड होती है वह जनरल के लिए 5% और बाकी सभी कैटेगरी के लिए 7% होती है। और इसके बाद क्या है, टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट आपका 10 मिनट का होगा और 10 मिनट में आपको जो कि स्ट्रोक्स प्रेस करने हैं वह करीब करीब 1750 के आसपास दिए होंगे। और टाइपिंग टेस्ट की जो लैंग्वेज है, टाइपिंग टेस्ट की लैंग्वेज होती है हिंदी और इंग्लिश, जो भी आपने चूज किया होगा उसमें आप टाइपिंग दे सकते हैं। अगर स्पीड की बात करें तो इंग्लिश में जो स्पीड चाहिए वो 35 वर्ड पर मिनट की, और जो लोग हिंदी में जिन्होंने सेलेक्ट किया है उन्हें 30 वर्ड पर मिनट की ज़रूरत होगी। इसमें जो मिस्टेक दी जाती है वह 7% जनरल के लिए और बाकी कैटेगरी के लिए 10% अलाउड होती है। और अगर बात करें कि क्या टाइपिंग टेस्ट पास करना ज़रूरी है, क्या दोनों पास करेंगे तभी कोई पोस्ट मिलेगी, ऐसा नहीं है। अगर आप स्किल टेस्ट पास करते हैं तो आप डाटा एंट्री ऑपरेटर वाली जो पोस्ट होगी उसमें आप अगर क्वालिफाई करते हैं तो वो पोस्ट मिलेगी। लेकिन उसमें क्या है, कट ऑफ बहुत हाई रहता है, तो अगर उस कट ऑफ में आप क्वालिफाई करेंगे तो स्किल टेस्ट क्वालिफाई करने पे वो पोस्ट मिलेगी। और LDC और GSA की पोस्ट लानी हो तो जो 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट है इसे पास करना कंपलसरी है। अगर आप केवल यही टेस्ट पास करेंगे तो आपको ये पोस्ट मिलेगी। मतलब अगर आप दोनों में से कोई भी क्वालिफाई करते हैं तो उसकी कट ऑफ में क्वालिफाई करने पर वो पोस्ट आपको मिल जाएगी। अगर दोनों में ही फेल हो जाते हैं तो आप एग्ज़ाम से बाहर हो जाएंगे। तो अभी आपके पास समय है, प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। और कोई भी दिक्कत होती है तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पे हम लोग डेली टेस्ट भी दे रहे हैं और आपके जो क्वेश्चन और डाउट होंगे वो आंसर किए जाते हैं। और जो लोग टेस्ट टाइपिंग सीखना चाहते हैं वो हमारा कोर्स भी ले सकते हैं। इसकी फीस है मात्र 99 रुपये और PWD और एक्स सर्विसमैन के लिए फ्री है। इसके अलावा जिनको फाइनेंशियल इश्यूज़ है वो उनको 99 रुपये देना कंपलसरी नहीं है, वो 0 से 99 के बीच में कुछ भी पे करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप टाइपिंग कोर्स लेना चाहते हैं तो आप जो गिवन नंबर है उस पर व्हाट्सएप करिए, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। और सभी लोग प्रैक्टिस करते रहिए। जिनकी स्पीड ठीक है उनको टाइपिंग कोर्स की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपना प्रैक्टिस करके स्पीड बढ़ाएं। जिनको बेसिक्स आती है, इसकी जो टाइपिंग है वो CGL जितनी आसान नहीं होती है, तो प्रैक्टिस चालू कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।